टिया पक्षी सुबह उठता है। उड़ते हुए देखा कि एक छोटा बिल्ली पेड़ से गिर रहा है। वह तुरंत आया और बिल्ली को डाली पर टिकाकर सुरक्षित उतार दिया। बिल्ली ने धन्यवाद कहा। फिर पक्षी गांव की ओर उड़ता है और देखा कि एक बुजुर्ग महिला पिंजरे में फंसे पंखी को नहीं निकाल पा रही है। टिया पक्षी अपनी नाक से पिंजरे की चाबी खोल देता है। गांव के सभी जीव उसकी ओर देखते हैं और खुशी खुशी धन्यवाद कहते हैं। लेकिन अंत में टिया पक्षी रोता है क्योंकि कोई लाइक या सब्सक्राइब नहीं करता।